तो देखिए माइटोसिस के केस में हम लोग क्या बोल रहे हैं सर, वी आर कॉलिंग इट इक्वेशनल डिवीजन। ऑलरेडी वी हैव डिस्कस व्हाट इज इक्वेशनल डिवीजन। इक्वेशनल डिवीजन क्या है कि जितना क्रोमोसोम नंबर आपका पेरेंट में रहेगा उतना ही क्रोमोसोम नंबर आपका डॉटर सेल में रहेगा। तो लेट अस स्टार्ट द पेरेंट एज ट्वाइस एन, लेट अस टेक अ डिप्लॉइड सेल। सो वी आर नॉट गोना स्टार्ट डायरेक्टली फ्रॉम द प्रोफेज, वी गोना स्टार्ट द सेल साइकिल from the G1 phase. Okay, so in G1 phase, let us believe we have a nucleus here. So this is the particular nucleus which is present, sir. This is the particular centriole which we have in case of your particular cell. And inside the centriole, let us assume these are the chromosome. So for example, this is chromosome chromatin of chromosome number 1, because we know normally we have chromatin which is present in a normal cell. So this is chromosome number 1 which came from father. This is a chromosome number 1 which came from mother. Let us take another chromosome, for example this one, as chromosome number 2 which came from father and chromosome number 2 which came from mother. So this is a diploid cell. Now when I say a diploid cell, the G value of diploid cell is twice N and the C value is twice C. So this is the G and C value of your particular cell in G1 stage. Now let us assume this as your S phase. Now the property of S phase is that your centriole will duplicate. If you remember, we have studied in last class, the centriole duplicates. So in place of 2 centriole, we will have 4 centriole now. Means 2 centriosome. At the same time, DNA duplication will take place. So this DNA will get 2 copies. This another DNA will get 2 copies. Okay, this green one also we get 2 copies each. So this is something which happened in case of your S phase. So S phase, I will write down the G value and C value. So let us write down C value first. So when we have 4 chromatin, we have 2C. Now we have 8 chromatin, the value becomes your 4C. But I'm not gonna write this G value now, because G value is basically with the number of chromosome, and we do not have a chromosome here. So we'll wait for the prophase to come. Okay, according to the prophase, I'm gonna write down the G value out here. So then S phase, for now we are not writing G value. After S phase, we have G2 phase. Now there will be no major change in your G2 phase, so we are writing as such. So the G value and the C value will be exactly same as your S phase here. Now we enter into the M phase of your particular cell cycle. Now the first phase of your M phase, out here M phase represent your mitotic phase. Mitotic phase. So the first phase will be your prophase. Now what happens in prophase, sir? In prophase we will see that the particular chromatin will be converted into chromosome. That means this 2 chromatin, if you remember, I have told you in cell chapter that a chromosome will contain 2 chromatin. So this 2 chromatin will go in one chromosome, this 2 will go in one chromosome, this 2 will go in one chromosome, and this 2 will go in one chromosome. So what will be there? So we'll have something like this. 1, for example, 1 out here, a black one and a green one out here, and a green one out here. What is the next thing which happens? So the first thing which happened here is chromatin convert into chromosome. What is the next thing which happened here, sir? We'll take a bit of more space. Your centriole move to opposite ends. So we are writing a short form for opposite, OPP. So which means this centriole which were there will be 1 out here
and another centriole will be present on the another site. What next you can see, sir? There is no nuclear membrane present here. We had a nuclear membrane here, but we do not have a nuclear membrane in prophase. So we'll write down what next, that the nuclear membrane, the nucleolus, your nucleolus, your cell organelles will disappear. ठीक है, चलिए एक काम करते हैं, ये स्पेलिंग भी पूरा कर देते हैं, शॉर्ट फॉर्म में नहीं लिखेंगे. तो वी हैव अपोजिट एंड्स. तो देखिए सर क्या हुआ, जीवन फेज में चार क्रोमाटिन थे, ओके, विच वॉज रिप्रेजेंटिंग वन क्रोमोजोम नंबर वन, दिस वॉज रिप्रेजेंटिंग ऑल्सो क्रोमोजोम नंबर वन, वन इज फ्रॉम फादर लेस जस्ट टू रिप्रेजेंट पुट इट वन डैश टू रिप्रेजेंट होमोलोगस क्रोमोजोम, दिस इज रिप्रेजेंटिंग क्रोमोजोम नंबर टू, दिस इज रिप्रेजेंटिंग क्रोमोजोम नंबर टू डैश. नाउ टेल मी वन थिंग, इफ यू काउंट नंबर ऑफ क्रोमोजोम हियर इन प्रोफेज, हाउ मेनी क्रोमोजोम डू वी हैव, वन टू थ्री फोर, हाउ मेनी इनिशियली वी हैड, वन टू थ्री एंड फोर, सो द नंबर ऑफ क्रोमोजोम इज नॉट येट चेंज्ड, सो विल राइट डाउन द जी वैल्यू एज ट्वाइस एन, बट इट क्रोमोजोम कंटेन्स टू क्रोमाटिन, so the chromatin number has been doubled, so this c value still remains 4c, so that is the reason why we write 2n out here. So the g value in case of s phase is 2n, and the g value in case of your prophase is also 2n. What is happening in prophase? First thing, chromatin getting converted into chromosome, centriole moves to opposite end, nuclear membrane, nucleolus, cell organelles are getting disappeared. Is it clear? डाउट क्या आ रहा है कि जी का वैल्यू ट्वाइस एन क्यों होगा, सर उसको समझने के लिए एक चीज समझते हैं सर, नंबर ऑफ क्रोमोजोम इज काउंटेड ऑन द बेसिस ऑफ सेंट्रियोल, ओके, इनिशियली क्रोमाटिन वॉज रिप्रेजेंटिंग योर क्रोमोजोम, सो हेयर वी हैव फोर क्रोमाटिन, मीन्स फोर क्रोमोजोम्स आर देयर, बट वेन अ क्रोमोजोम इज फॉर्म्ड द नंबर ऑफ क्रोमोजोम इज काउंटेड ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ सेंट्रोमियर, सो वी हैव वन टू, we have 3 centromere and we have 4 centromere. So if you see from G1 phase to your G2 phase, the number of chromosome have not increased. It is still 4. So agar number of chromosome increase nahi ho raha hai, to kya hum G ka value ko increase kar payenge kya? Nahi kar sakte. Theek hai? To isiliye hum G ka value kya likh rahe hain? Twice n likh rahe hain. Par C ka value क्रोमोजोम के नंबर पे डिपेंड नहीं करता है. सी का वैल्यू क्या है? अमाउंट ऑफ क्रोमोजोम. दिस इज व्हाट, अमाउंट ऑफ क्रोमोजोम सी वैल्यू, सॉरी अमाउंट ऑफ डीएनए, नॉट क्रोमोजोम, अमाउंट ऑफ डीएनए. सो इफ यू सी, यहां पर चार डीएनए थे, यहां आठ डीएनए हो गए, सो हम क्या बोल रहे हैं, फोर सी. चार के लिए टू सी लिखा, तो फोर के लिए क्या लिखूंगा मैं, आठ के लिए क्या लिखूंगा, फोर सी. यहां पर ईच क्रोमोजोम हैव टू डीएनए, so we have total of 8 DNA, that's why 4C. Clear? Why the value of C is 4C now, initially 2C? Because number of DNA has increased. But G value we write down on the basis of number of chromosome. So number of chromosome still same from G1 phase to your prophase. So that's why the value of G is not changing. Is it clear? Yes. ओके, चलिए अभी तक हम लोगों ने क्या देखा टिल प्रोफेस, दैट द क्रोमाटिन हैज बीन कंडेंस्ड टू अ क्रोमोसोम. सो नाउ वी विल कम टू द नेक्स्ट फेज इन केस ऑफ सेल साइकिल व्हिच इज कॉल्ड द मेटाफेज. नाउ लेट अस सी व्हाट द हैपेंस इन केस ऑफ मेटाफेज. फर्स्ट थिंग, इनिशियली व्हाट वाज देयर, द सेंट्रियोल हैव मूव्ड टू द अपोजिट साइड, सो दिस इज द सेंट्रियोल व्हिच वी हैव एट द अपोजिट एंड. नाउ द क्रोमोसोम व्हिच वी आर प्रेजेंट there will bind to spindle fiber, okay, so for example, for now I'm saying the chromosome one is present here, so this will bind to the spindle fiber, okay, like this, and this will also bind to the spindle fiber, and they will try to pull this chromosome towards each other. As a result, what we see is that
दिस क्रोमोसोम्स विच वी आर प्रेजेंट विल नाउ अरेंज्ड एट मेटाफेजिक प्लेट. ओके, दे विल बी अरेंज्ड एट मेटाफेजिक प्लेट बिकॉज दे आर बाउंडेड टू द spindle fiber on the both end. So this will bind to this end, this will bind on this end, this will bind to this end, this will bind to this end. Now this binding which we have is with the help of is at what place? So it is at centromere with the help of spindle fiber. So what do we write is centriole bind to chromosome at centromere and arrange it at metaphasic plate, ठीक है, which is at center. So this straight line, if you see, it is called metaphasic plate, sir. Metaphasic. Now, you will not only see this this spindle fibers. You will see one more spindle fiber like this, which is starting from one end to another end. It's not only one, sir. There will be many like this. So you have two type of spindle fiber out here. One which is continuous, okay, and one which is discontinuous. So what we are seeing here is we have two types of spindle fiber. One is we have two types of spindle fiber here. Spindle fiber of two types. One is continuous and one is called discontinuous. What is this continuous one? It is from centriole to centriole. And this is from centriole to chromosome. And why do we have this, sir? We need to understand one thing, sir. This centriole out here is trying to pull the chromosome towards his end. This centriole is trying to pull chromosome towards his end. Now both are pulling each other. So if they are not stagnant at one place, then what will happen? If this apply more force, the entire system will move to one side. And this, if this applies more force, entire system will move to one side, and we do not want that. Because of that, what will happen? Unequal division will take place. Okay, so we do not want that particular thing. So that's why we have a continuous spindle fiber which stop centrioles at their own place. At the same time, what do we have? We have your particular chromosomes attached to the membrane also. This membrane also. And this attachment is not only at this phase, sir. This attachment have taken place in case of this phase only, the prophase. So basically what happens, it's not like the particular spindle fiber forms in case of your metaphase. They are already formed in case of your prophase. So they already had formed before. The joining happens later. And this structure, the centriole plus the spindle fibers which is binding on the opposite end, is called ester. Okay, so this structure which we have here, this one, is called ester. So we also write down one more thing, sir. What? That ester formation also take place in prophase. Okay, the centriole along with the spindle fiber here is called the ester, and it is formed in case of prophase only. Now let us come back to this. So what we are saying here is that we have two different kind of spindle fiber which are present here. Now coming to the G value here, now tell me one thing, is the chromosome number changed? We still have 4 1 2 3 4. So I will say the G value is twice N, and the C value is still same, 4C, because number of DNA will not change. It only change in S phase. After that, number of DNA will not change in any phase. Now coming to the next phase, we have anaphase. Now what happens in anaphase? Now remember anaphase promoting complex? Last time jo tumne question bhi pucha tha tum logo ne, wo yahan par aata hai. Wo kya karta hai, sir?
एनाफेज प्रोमोटिंग कॉम्प्लेक्स। क्या करेगा सर, उसको समझाने से पहले यहां डायग्राम में दिखाते हैं ताकि आपसे एक दो सवाल पूछ के क्लियर किया जाए चीजें, आपको याद है कि नहीं। तो ये हो गया हमारा सेंट्रियोल। अब ये एनाफेज प्रोमोटिंग कॉम्प्लेक्स क्या करता है, ये जो स्ट्रक्चर है इसको अपने अपनी तरफ खींच रहे थे ये लोग, वो बीच से इसको काट देगा, जिसकी वजह से ये एक ऊपर चला गया, ये एक नीचे चला गया। सर टेल मी वन थिंग सर, जब आपको मैंने सेल चैप्टर में पढ़ाया था तब ये बताया था कि क्रोमोसोम जब एक दूसरे से सेपरेट होते हैं तो वो कौन सा स्ट्रक्चर बनाते हैं सर? क्रोमेटिड्स। गुड, सो दे फॉर्म सिस्टर क्रोमेटिड्स, राइट। तो व्हाट वी विल राइट दैट, एनाफेज प्रोमोटिंग कॉम्प्लेक्स सेपरेट सिस्टर क्रोमेटिड्स। ठीक है सर, वेरी गुड सर। तो हम लोग का क्या होगा सर, जो सिस्टर क्रोमेटिड्स है ये एक दूसरे से सेपरेट हो जाएंगी, और सेपरेट होने के साथ साथ दे विल मूव टू अपोजिट एंड्स। तो व्हाट वी विल राइट डाउन हियर इज दैट एनाफेज प्रोमोटिंग कॉम्प्लेक्स सेपरेट्स सिस्टर क्रोमेटिड एंड दे मूव टू अपोजिट एंड्स। क्या करेंगे सर वो, दे मूव टू अपोजिट एंड्स। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड अ सिंपल फैक्टर सर, जैसे ये सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हुए तो दिस इज वन सेंट्रोमियर, लेट मी चेंज द कलर बिकॉज ब्लैक में ब्लैक नहीं दिखेगा। सेंट्रोमियर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 एंड वी नो नंबर ऑफ क्रोमोसोम इज काउंटेड ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ सेंट्रोमियर। तो टेल मी वन थिंग सर, व्हाट विल बी द जी वैल्यू नाउ? 4n, ऑब्वियसली, बिकॉज सर एक चीज समझिए, आपको दो डॉटर सेल बनाना है जिसके पास सेम प्लॉयडी लेवल हो 2n 2n। तो जब तक आप ये 2n का वैल्यू को डबल अप नहीं करोगे तब तक इक्वली डिवाइड कैसे करोगे? ठीक है, तो ये एनाफेज है सर जिसमें सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होता है और आपका अपोजिट एंड में जाता है, ड्यू टू विच क्रोमोसोम नंबर डबल्स। आपका जी वैल्यू कितना हो जाएगा सर, 4n हो जाएगा। C वैल्यू स्टिल रिमेन सेम, दैट इज 4c। इज इट क्लियर सर? यस सर। जो फेज हम लोगों का आएगा सर उसको क्या बोलेंगे सर, टेलोफेज बोलेंगे। नाउ टेलोफेज का कैरेक्टर क्या है समझिए सर, पहला चीज जो स्पिंडल फाइबर है वो गायब हो जाएगा। ओके, तो दिस क्रोमाटिन विल गो ऑन अपोजिट साइड्स, द क्रोमोसोम विल गो ऑन अपोजिट साइड। व्हाट विल राइट डाउन, द क्रोमोसोम और बेटर वर्ड्स टू यूज फॉर देम इज क्रोमाटिन। नाउ क्रोमाटिन, क्रोमाटिड सर नॉट क्रोमाटिड, क्रोमाटिन क्रोमाटिड, द क्रोमाटिड मूव्स टू अपोजिट एंड एंड डीकंडेंस। ये क्या कर जाएंगे सर, डीकंडेंस कर जाएंगे, मतलब देयर विल बी लाइक दिस, क्रोमोसोम नंबर 1 का 2 कॉपी, ठीक है, उसके बाद ये ग्रीन वाले का 2 कॉपी, सेम हियर, सेम विल गो इन दिस साइड, ब्लैक वाला भी बना देते हैं एंड ये भी बना देते हैं। दूसरा चीज क्या होगा सर, सेंट्रियोल से जो स्पिंडल फाइबर है वो गायब हो जाएंगे क्योंकि उनका काम खत्म हो चुका है, जो अपोजिट एंड में पुल करना था वो खत्म हो गया। तो व्हाट वी विल राइट डाउन, स्पिंडल फाइबर डिस इंटीग्रेट, मतलब टूटेंगे सर, ये टूट जाएंगे सर। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग सर, अब इनके अराउंड क्या होगा सर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन विल फॉर्म। ओके, ये जो नया क्रोमाटिन्स है इनके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन फॉर्म हो जाएगा, मूव्स टू अपोजिट एंड डीकंडेंस टू फॉर्म, ये लिखना जरूरी था, एक काम करिए नीचे पूरा मिटा दी, मूव्स टू फॉर्म, मिटा देते हैं इसको, क्या बनाएंगे सर, क्रोमाटिन। नेक्स्ट पॉइंट, स्पिंडल फाइबर डिस इंटी
Great. That means they break down. And the next important point, what? Your nuclear membrane. Nucleolus and other cell organelle reappears. वो आपका क्या होगा सर, वापिस आ जाएंगे. तो देखिए सर, इनके लिए जी वैल्यू लिखते हैं सर और सी वैल्यू लिखते हैं. जी वैल्यू और सी वैल्यू अभी भी चेंज नहीं होगा सर, 4n होगा और 4c होगा सर. ठीक है, वो अभी भी यहां पर सेम रहेगा. का अगर हम लोग बात करें साइटोकाइनेसिस का, अगर हम बात करें सर, तो जो साइटोकाइनेसिस है ना, हम दो चीजों में एक साथ पढ़ेंगे सर. एक तो एनिमल के केस में पढ़ना पड़ेगा, एक तो प्लांट के केस में पढ़ना पड़ेगा. तो हम लोग पहले साइटोकाइनेसिस का बात करते हैं इन प्लांट. ठीक है, ये किसके साइटोकाइनेसिस का बात हो रहा है, प्लांट के केस का बात हो रहा है सर. लेट अस सी साइटोकाइनेसिस इन केस ऑफ प्लांट. देखिए तो क्या होगा हम लोगों का यहां पर, कि आपका जो न्यूक्लियस था वो बन चुका था दोनों साइड में, ये रहा. आपका जो डीएनए था वो ऑलरेडी क्रोमाटिन में कन्वर्ट हो चुका था इस साइड में, ये दूसरे वाले हैं हमारे. अभी देखिए सर क्या होता है सर, प्लांट के केस में जो सेल वॉल का फॉर्मेशन है, बिकॉज प्लांट कंटेन सेल वॉल, वो हम लोग का सेंटर से स्टार्ट होता है. ओके, इट विल स्टार्ट फ्रॉम द सेंटर एंड इट विल मूव टू द आउटर साइड. सो व्हाट वी से इज दैट द साइटोकाइनेसिस इन प्लांट स्टार्ट एट सेंटर एंड मूव्स आउटसाइड. क्या करेगा सर, बाहर की तरफ मूव करेगा. तो अगर हम लोग यहां पर डिवीजन का बात कर रहे हैं सर, तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि जो मूवमेंट है वो इनसाइड टू आउट है. तो हम लोग क्या बोलते हैं, इन केस ऑफ प्लांट वी हैव सेंट्रीफ्यूगल साइटोकाइनेसिस. और इसके केस में जो सेल वॉल का फॉर्मेशन करवा रहे हैं सर, सेल वॉल कौन बनाएगा सर, तो सेल वॉल इज फॉर्म्ड बाय फ्रैग्मोप्लास्ट. ये कौन करवाता है सर, फ्रैग्मोप्लास्ट करवाता है सर. और फ्रैग्मोप्लास्ट क्या है, इट इज गॉल्गी बॉडी प्लस स्पिंडल फाइबर. जो स्पिंडल फाइबर अभी थोड़ी देर पहले आपने देखा था डिसइंटीग्रेट हुए थे, तो वो डिसइंटीग्रेटेड स्पिंडल फाइबर और गॉल्गी बॉडी मिलकर फ्रैग्मोप्लास्ट बनाता है. और वो आपका क्या करता है सर, हम लोगों का सेल वॉल का फॉर्मेशन कराता है. सेल वॉल के कंपोजिशन में हम लोगों ने लिखा चुके हैं सेल चैप्टर में, कि जो फ्रैग्मोप्लास्ट है वो क्या क्या बनाएगा, हेमिसेलुलोज एंड योर पार्टिकुलर पेक्टिन प्लस योर पार्टिकुलर मिडिल लैमेला, ये तीनों चीजों का फॉर्मेशन करवाएगा. तो एज अ रिजल्ट अल्टीमेटली हमको क्या देखने को मिलेगा, एक सेल यहां देखने को मिलेगा, एक सेल हम लोगों को यहां देखने को मिलेगा, विच विल हैव इट्स ओन न्यूक्लियस, ओन न्यूक्लियस. और उसके अंदर हम लोग क्या देखेंगे सर, आपका क्रोमाटिन्स देखने को मिलेंगे. एंड दिस क्रोमाटिन्स आर प्रेजेंट एंड लेट अस सी दिस सेल सर. ओके, सेंट्रियोल का कलर चेंज नहीं करेंगे सर, सेम कलर रखेंगे जो पहले रखा था. इसको चेंज करते हैं. ओके, इसलिए चेंज नहीं हो रहा, अब ठीक हो जाएगा. तो ये रहा इसका सेंट्रियोल, ये रहा इसका सेंट्रियोल सर. तो अगर आप देखेंगे, दिस आर एग्जैक्टली द कॉपी ऑफ द सेल विच हैव फॉर्म्ड एट द स्टार्टिंग. तो जी वैल्यू क्या रहा, ट्वाइस एन. सी वैल्यू क्या रहा, ट्वाइस सी. अब अगर हम एनिमल के केस में बात करें सर, तो यहां पर चीजें थोड़ी चेंज होगी सर. क्या होगा सर, कि यहां पर ये रहा सेंट्रियोल सर आपका, ये रहा सेंट्रियोल हमारा, ये रहा न्यूक्लियस, ये हमारा रहा न्यूक्लियस सर. तो अगर हम इनके केस में आपका बात करें, तो लेट अस फर्स्ट ड्रॉ क्रोमाटिन. क्रोमाटिन पहले ड्रॉ कर लेते हैं. तो क्रोमाटिन में हम क्या देखेंगे सर, ये लीजिए आपका क्रोमाटिन बन गया हमारा. अब यहां पर एक छोटा सा बात करते हैं सर,
समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, यहां पर हम लोग पहले थोड़ा सा पोर्शन इनका गायब करेंगे क्योंकि हमको इमेजिनेशन दिखाना है। तो हम लोग क्या देखेंगे सर, यहां पर जो सेल मेम्ब्रेन है वो खुद अंदर की तरफ आपका ग्रो करना स्टार्ट करता है सर। तो हम लोग यहां पर क्या बोलेंगे, सेल डिवीजन, या फिर हम साइटोकाइनेसिस बोले, साइटोकाइनेसिस इज सेंट्रीपिटल टाइप एंड इट विल ऑल्सो लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ सेम टाइप ऑफ सेल टू गिव ट्वाइसन एंड ट्वाइसन। इज इट क्लियर सर हाउ डिवीजन टेक प्लेस इन केस ऑफ प्लांट एंड एनिमल? Yes, sir. Okay.